हेलो दोस्तों, द डेली सिरप में आपका स्वागत है। आपकी रोजमर्रा की छोटी छोटी बाधाओं का समाधान बताने के लिए हम हमेशा तैयार हैं। आप हमें अपना प्यार दीजिए, हम दुनिया के कोने कोने से ढूंढकर आपको आपकी समस्याओं के समाधान बताएंगे। चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और पाएं प्रभावशाली नुस्खे हर रोज। द डेली सिरप के पेज पे जाकर अभी सब्सक्राइब करें और ये कंटेंट आप तक रोजाना लगातार पहुंचता रहे, इसलिए बेल आइकॉन दबाना ना भूलें। धन्यवाद। हिचकियाँ आना कोई रोग नहीं है, लेकिन कभी कभी काफ़ी कष्टप्रद हो जाता है जब हिचकियाँ रुकने का नाम नहीं लेती। ऐसे में आप डॉक्टर के पास तो जाएंगे नहीं, तो चलिए मैं आपको एक घरेलू नुस्खा बताता हूँ जिससे आपकी हिचकियाँ तुरंत बंद हो जाएंगी। अगर किसी व्यक्ति को लगातार हिचकियाँ आ रही हो तो उसे अकस्मात डरा दें, हिचकियाँ तुरंत बंद हो जाएंगी। ये वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। कमेंट्स के माध्यम से अपनी समस्याएं हम तक पहुंचाएं। हम जल्द से जल्द उसका निवारण और समाधान आप तक पहुंचाएंगे। धन्यवाद।